हेड डैमेज होने पर रिकवरी पॉसिबल है या नहीं, चलिए जानेंगे आज इस वीडियो में। वेलकम टू स्पाइकलू डेटा रिकवरी। स्पाइकलू डेटा रिकवरी में 1 TB का लैपटॉप का ड्राइव रिसीव हुआ है। कस्टमर का प्रॉब्लम यह था कि ड्राइव में क्लिकिंग नॉइज आ रहा है, तो कस्टमर ने स्पाइकलू डेटा रिकवरी को विजिट किया। हमने कस्टमर को ड्राइव को डायग्नोज किया। डायग्नोज करने के बाद हमको ये पता चला कि इसमें फिजिकल डैमेज है। फिर हमने ड्राइव को क्लीन रूम लैब में ओपन किया। ओपन करने के बाद हमने हेड्स को रिलीज किया, स्पेशल टूल की मदद से हेड रिलीज किया। रिलीज करने के बाद हमने माइक्रोस्कोप में चेक किया। चेक करने के बाद टोटली हेड डैमेज हो गए थे। फिर हमने सेम डोनर से मैच करके हेड रिप्लेस किया। रिप्लेस करने के बाद हमने रिकवरी टूल पर लगाया और रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। आपको भी ऐसा प्रॉब्लम है तो स्पाइकलू को विजिट करिए। थैंक यू सो मच।